हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फर्स्ट पार्ट देखिले आमे जाइथिलु छत्रपुर माँ रामचंडी टेम्पल। तो एबे सेकंड पार्ट देखिबा आमे जिबा माँ तारातारिणी टेम्पल। तो चलंतु वीडियोटी को स्टार्ट करिबा। वीडियो को देखिबा पूर्वरु जणे देबाकू चाहूछु जे वीडियोटी को प्लीज लास्ट जाई देखंतु, शेयर करंतु, लाइक करंतु। माँ को मंदिर पुरुषोत्तमपुर गाँ रत्नागिरी पर्वत रे शिखर रे अवस्थित माँ को मंदिर, जहा कि माँ तारातारिणी नाम रे पूजा पाउछंदी। माँ रत्नागिरी पर्वत को जहा कि माँ को पाखकू जिबाकू तीनोटी व्यवस्था रही, जहा कि आपण माने सीढ़ी रे भी जाई परिबे, रोप व्यवस्था भी रही और बस भी व्यवस्था रही गवर्नमेंट बस रो। तो आमे जिबा माँ को पाखकू बस रे जिबा, जहार बस टिकटर मूल्य होची 30 टंका मात्र थिला। मात्र 30 टंका रे ऊपर को जिबा आसीबार सुविधा थिला। तापरे तो आमे माँ को किसी फुटेज रेकर्ड करि पारि नथलु। तो माँ को दर्शन कर सारा पर आम आसी जाइलु, जहा कि आम जा बस पाखकू। बस रे आम आउथरे तळकू आसीलु। तो प्लीज ए वीडियोटी को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करंतु, बहुत शेयर करंतु। वीडियोटी एठी शेष होउची। नमस्कार।